आने वाला है, गेहूं को अच्छे से ढक दो। अरे अंदर चलो रे, बारिश बड़ा आने वाला है। बारिश तो बहुत जोर से आ रहा है, क्यों ना भिजा दे। बारिश तो रुक गई, चलो चलते हैं। चलो रे। अरे क्या हो गया रे? अरे हल्कू भाई, कुछ मदद करो, हम तो नदी में फंस गए रे। ओके ओके, मैं कुछ करूंगा रे, तुम डरो मत, मैं हूं ना रे।
Hooray!